Van the cops is here to give me strike. Hi guys, नमस्कार, सत श्री अकाल, वेलकम टू द चैनल टू ऑल द वंडरफुल सोफिस्टिकेटेड एंड बॉम्बास्ट पीपल हु इज वाचिंग मी राइट नाउ। तो ये बहुत ही शॉर्ट और क्रिस्पी ब्लॉग है, मतलब हार्डली 2-3 मिनट का होगा, ज़्यादा टाइम आपका लूँगा नहीं। और पीछे का शोर जो आ रहा है बैकग्राउंड म्यूजिक है उसको थोड़ा इग्नोर करिएगा, बिकॉज इस टाइम हम करोल बाग में हैं। तो अभी जो हमें आपको कंपेयर कराएंगे, हमारी वॉच में हमने एक ऐप डाउनलोड की है DB के लिए, और ये फ़ोन आ गया गलत टाइम पे, तो ये हमने डाउनलोड किया है। तो इसमें देखते हैं कि क्या डेसिबल साउंड आता है नॉर्मल एग्जॉस्ट का और आफ्टर मार्केट का, विद DB किलर एंड विदाउट DB किलर। तो फर्स्ट हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं स्टॉक से। रोहित भाई स्टार्ट कर देना। तो दिस वन इज स्टॉक 1। तो 93 डेसिबल के करीब ये गया है। अब बारी है आफ्टर मार्केट की, विद DB किलर एंड विदाउट DB किलर। सो भैया, एग्जॉस्ट की आवाज़ सुनाने से पहले हमने सोचा क्यों नहीं यार विदाउट एग्जॉस्ट भी एक बार देख लें कि क्या तुखम मचाने वाली है। तो रोहित भाई ये बात स्टार्ट कर देना। तेरी आपका साथी नागा भाई, ये रिएक्शन लेना चाहिए ना तुम्हें, अरे ये रिएक्शन लेना चाहिए ना। देना थोड़ा देना। बाप रे बाप, बहुत लाउड है यार, रहने दे। सो लास्ट साउंड जो आपने सुनी थी विदाउट एग्जॉस्ट सुनी थी, और अब जो हम साउंड आपको सुनाने जा रहे हैं, मतलब जो म्यूजिकल वॉइस आएगी वो आएगी विद एग्जॉस्ट के साथ, विद DB के साथ। इस टाइम यूजुअल है और 89-90 के करीब डेसिबल जा रहा है। अब हम टोटल देते हैं। अब जो नेक्स्ट क्लिप आएगी वो होगी विदाउट DB किलर, और देखते हैं उसमें क्या तुखम मचाते हैं हमारे मोटो टॉक, मतलब क्या कह रहे हैं। It's showtime. And now it's time for some, roaring music without DB killer. चाबी और इधर ना भूलिए, एक्साइटमेंट इतनी है। रोरिंग साउंड है, सूदिंग भी है, मतलब ऐसा नहीं लग रहा है कि वो बहुत ज़्यादा चिल्ला रही है, और रोरिंग है ना। तो बेसिकली यार इस वीडियो के अंदर यही था हमारा, कि छोटा सा आपको कंपैरिजन देना था स्टॉक का विद DB किलर विदाउट DB किलर, हमारे आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट का। वो भी वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, बहुत शॉर्ट और क्रिस्पी वीडियो था। तो मिलते हैं ऐसे किसी बड़ी से ब्लॉग में। और अगर आपको देख रही है इंस्टॉलेशन कैसे हुई थी, तो इससे पहले वाला वीडियो देख सकते हैं, आई बटन में आ रहा होगा। तो अगर आप इस चैनल पर नहीं तो डू लाइक, डू शेयर एंड डू सब्सक्राइब आवर चैनल, दैट इज़ क्या चैनल है। मिलते हैं ऐसे किसी बड़े से ब्लॉग में, तब तक अपना बहुत ध्यान रखें। अच्छी वीडियो बनी है यार, आखिर की वीडियो बनी है भाई, शहजादे लगे हो आप तो, गुड हो गया यार।